We have started with three types of elimination. On the basis of which product is eliminated by the organism can be of two types, eudicotelic, ammoniotelic. Means if the organism is releasing ammonia, then we say that the organism is ammonotelic. Like bony fishes, aquatic amphibians, insect. And if the organism is releasing nitrogenous waste in the form of urea, then the organism is uricotelic. Ureotelic, and if it is releasing in uric acid form, then organism is uricotelic. Then we can see in the diagram, this is human excretory system. It's having a pair of kidney and renal artery and renal vein that is giving the blood supply to kidney for purification of blood. Then you can see a pair of ureter coming out of one each of the kidney, and then it is joining into a urinary bladder, which is releasing the urine exiting through the urethra. Then you should know the anatomy or the internal structure of kidney. You can see in the diagram, the outer zone, light pink color, is cortex. The inner zone is having pyramids called medullary pyramids. And then the notches of the pyramids or apex of the pyramid, that is the end point, they moves into a tubular structure called calyx, singular, calyx is plural, which join to form a renal pelvis. Then renal pelvis is having a concave place where these blood vessels are coming. This is ileum region. From ileum region, ureter is also going out. So internal structure anatomy hai kidney ki. Sabse bahar renal capsule se packed hai kidney, bean shape ki hai. Do zone hai, bahar wala cortex zone hai, andar wala medulla zone hai. Medulla mein pyramids hote hain, unke pointed ends calyxes mein khulte hain, aur calyx ek bade se funnel shape pelvis mein khul raha hai, aur pelvis mein blood supply bhi aa rahi hai aur ureter bhi ja raha hai. Ab aate hain nephron ki baat. A column of Watney kya hai? Column of Watney in pyramids ke beech mein jo khali spaces bach gaye pyramids ke beech mein, wo columns of Watney hote hain. उनके साइंटिस्ट के नाम पे उनका नाम लिया हुआ है जिन्होंने डिस्कवर किए. और फंक्शनल यूनिट नेफ्रॉन कहलाती है किडनी की. ईच किडनी में 1 मिलियन नेफ्रॉन होते हैं. दोनों किडनी में 2 मिलियन हो गए. और मेन जो फंक्शन है फिल्टर का ब्लड को प्यूरिफाई करने का, वो नेफ्रॉन ही करता है. नेफ्रॉन फंक्शनल यूनिट है किडनी का. ये येल्लो कलर का पूरा ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर, कप जैसा स्ट्रक्चर, ये कॉइल्ड ट्यूब, एक तरह से कॉइल्ड ट्यूब, ये नेफ्रॉन है. इसमें अलग अलग पार्ट्स हैं. सबसे पहला पार्ट जो है वो कप शेप स्ट्रक्चर, जिसमें नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज है ग्लोमेरुलस नाम की, वो आपका बोमेंस कैप्सूल है. और फिर उसके बाद आपका वो है एफरेंट आर्ट्रियोल, एंड देन पीसीटी, डीसीटी. के बाद ऑन द बेसिस ऑफ कितने तरह के नेफ्रॉन, ऑन द बेसिस ऑफ उनकी लोकेशन क्या है, दो तरीके के नेफ्रॉन है, जक्स्टा ग्लोमेर, जक्स्टा मेडुलरी और कॉर्टिकल. जिन जो नेफ्रॉन सिमट के कॉर्टेक्स में रह जाते हैं, जिनका कोई भी पार्ट मेडुला में नहीं आता, उन्हें तो कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स कहते हैं. एंड जिनके बहुत लंबे लूप्स मेडुला में जाते हैं, उन्हें जक्स्टा मेडुलरी कहते हैं. ठीक है, तो जक्स्टा मेडुलरी जो नेफ्रॉन्स हैं, वो आपका मेडुला में बहुत लंबाई तक जाता है. यहाँ पर ये जो टेबल है इसमें मिसप्रिंट है. इसमें जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन के नीचे जो लाइन लिखी है, ये कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स की लाइन है, और जक्स्टा मेडुलरी वाली लाइन इधर आएगी, ये हेडिंग इधर आएगी. इससे कंफ्यूज मत होना. जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स का जो हेडिंग है, हेडिंग चेंज होगा. दिस इज द हेडिंग ऑफ सेकेंड कॉलम. ठीक है, और क्योंकि फर्स्ट पॉइंट अब जब आप पढ़ोगे तो उससे पता चल जाएगा. लूप ऑफ हेनलेज इज शॉर्ट एंड एक्सटेंड ओनली
a little into medulla. The glomeruli lie close to the inner margin of the cortex. तो cortex में इनका ज्यादा पोर्शन है, तो ये कॉर्टिकल यहाँ पर, और कॉर्टिकल नेफ्रॉन का हेडिंग इन्होंने गायब कर रखा है, तो इस वजह से कॉर्टिकल नेफ्रॉन का पहला कॉल वो है टेबल में फर्स्ट लेफ्ट साइड, यानी कॉर्टिकल नेफ्रॉन है, ये वाली हेडिंग दूसरी तरफ आनी है, ठीक है। और लूप ऑफ हेनले आर वेरी लॉन्ग एंड एक्सटेंड डीप इन टू मेडुला, ये होते हैं जक्स्टा मेडुलरी, जिनकी मेडुला में लंबी लूप जाते हैं, हेनले के लूप मेडुला रीजन में जाते हैं ग्लोमेरुलस के, हम वीडियो देखेंगे उसमें हमें समझ में आ जाएगा अगर यहाँ पे कंफ्यूजन है। देन यूरिन फॉर्मेशन के तीन स्टेप हैं, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड बाय ग्लोमेरुलस, रीअब्सॉर्प्शन, रीअब्सॉर्प्शन बाय रीनल ट्यूब्यूल्स, सिक्रीशन, ट्यूबुलर सेल सिक्रीट प्रोटॉन्स, पोटेशियम आयंस, अमोनिया इनटू फिल्ट्रेट। अब ग्लोमेरुलस का कैपिलरीज का रोल बताया हुआ है, फिल्ट्रेशन ग्लोमेरुलस कर रहा है तो वो कैसे कर रहा है और उसका क्या रेट है और क्या होता है फिल्ट्रेशन, ये तीन चीज़ें आपको ग्लोमेरुलस के उसमें अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के स्टेप में लिखना होगा। तो ग्लोमेरुलर कैपिलरीज में ब्लड प्रेशर हाई मेंटेन किया जाता है, जिसकी वजह से ब्लड तीन लेयर्स के थ्रू फिल्टर कर दिया जाता है। तीन लेयर्स कौन सी, एंडोथीलियम ऑफ ग्लोमेरुलर ब्लड वेसल, यानी ब्लड वेसल्स की खुद की एपिथीलियम, एंडोथीलियम मतलब जैसे कि कैपिलरीज है वहां पर, ग्लोमेरुलर कैपिलरी नेटवर्क है, तो कैपिलरीज की क्या होंगी, वॉल होंगी, तो वो एक लेयर हो गई। एपिथीलियम ऑफ बोमन कैप्सूल, बोमन कैप्सूल नेफ्रॉन का पहला पार्ट है जो कप शेप स्ट्रक्चर है, तो उसकी भी लेयर होगी, वो एक लेयर हो गई। और इन दोनों के बीच में आने वाली बेसमेंट लेयर जो इन दोनों के बीच में होती है, तो ट्रिपल लेयर की अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की मेम्ब्रेन बन गई, तो तीन लेयर से जो ब्लड होता है वो फिल्टर हो जाता है, ठीक है। वो ब्लड इसीलिए फिल्टर हो रहा है बिकॉज वो बहुत प्रेशर में आता है, तो इतना प्रेशर में आते ही कोई चीज तो जो उसकी वॉल है उसके थ्रू तो वो फोर्सफुली बाहर जाएगा ही, तो इसी तरह से उस जो भी प्लाज्मा होता है ब्लड में, जो भी प्लाज्मा होता है वो उसके कंटेंट के साथ, चाहे ग्लूकोज हो, अमाइनो एसिड्स हो, यूरिया, नाइट्रोजिनस, कोई और दूसरे वेस्ट हो, कोई एसिड्स हो ब्लड में, कुछ भी ब्लड में जो भी चीजें हैं सब पार हो जाती हैं उन तीनों लेयर्स के, और सिर्फ ब्लड सेल्स रह जाते हैं। ब्लड सेल्स नहीं पास हो सकते क्योंकि उनका डायमीटर बड़ा है और प्रोटीन्स पास नहीं हो सकते, बट उनके जो मोनोमर्स हैं अमीनो एसिड्स वो पास हो जाते हैं, ठीक है। तो ये अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कहलाता है बिकॉज इट इज फिल्टरिंग एवरीथिंग एक्सेप्ट द फॉर्म्ड एलिमेंट्स लाइक ब्लड सेल्स, प्लेटलेट्स एंड प्रोटीन्स, अदर ऑल द थिंग्स ऑफ प्लाज्मा आर फिल्टर्ड। द अमाउंट ऑफ फिल्ट्रेट प्रोड्यूस्ड बाई किडनी पर मिनट इज कॉल्ड ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, एक मिनट में कितना किडनी कितना ब्लड फिल्टर कर रही है वो उसकी स्पीड होती है, रेट होता है पर मिनट, 125 ml पर मिनट, ठीक है, ये GFR होता है। 1 mark का क्वेश्चन आ सकता है कि वॉट इज GFR एंड वॉट इज इट्स वैल्यू, तो GFR इज द अमाउंट ऑफ ब्लड किडनी इज फिल्टरिंग पर मिनट एंड इट इज 125 ml पर मिनट। देन ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट इज कंट्रोल्ड बाय कैरिड आउट बाय जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस JGA। ये जब हम रेगुलेशन ऑफ किडनी पढ़ेंगे तब हमें पता चलेगा कि जो ये स्पीड, ये जो स्पीड है 125 ml पर मिनट फिल्ट्रेट बनाने की, नेफ्रॉन्स में जो बन रहा है अल्ट्रा फिल्ट्रेट, ये रेगुलेट होता है, इसको रेगुलेट किया जाता है बॉडी में किडनी के कुछ स्पेशलाइज्ड सेल्स, जिन्हें बोला जाता है जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस सेल्स, JGA सेल्स, JGA एपरेटस, ये क्या करता है, ये इस स्पीड को मेंटेन करता है, इसको 125 नॉर्मल रेंज पे ही रखना होता है, ज्यादा भी नहीं, इससे ज्यादा भी नहीं, इससे कम भी नहीं, तो ये रेगुलेट करके रखना होता है। कोई भी काम अगर अच्छे से करना है तो उसमें रेगुलेशन करनी जरूरी होती है, कोई मनमर्जी नहीं होती है कि जब कोई मर्जी आई तो ज्यादा फिल्ट्रेट बना दिया बॉडी ने, या फिर मर्जी आई तो बिल्कुल ही नहीं बना रहा है,
ऐसे नहीं चलती है, बॉडी के सब पैरामीटर्स होते हैं, बॉडी के वो पर्टिकुलर मिनिमम और मैक्सिमम रेंज के बीच में ही हर चीज होनी चाहिए। अगर ज्यादा कम होती है या ज्यादा हो जाती है तो बॉडी में डिसऑर्डर हो सकता है, कोई भी ऑर्गन खराब हो सकता है दूसरे ऑर्गन, क्योंकि सारे ऑर्गन एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, तो किसी भी चीज का भी लिमिट के बाहर नहीं जाना चाहिए। 99% ऑफ फिल्ट्रेशन हैज बीन रीअब्सॉर्ब बाय रीनल ट्यूब्यूल्स कॉल्ड रीअब्सॉर्प्शन। जो फिल्ट्रेट 99% जो फिल्ट्रेट बनता है वो वापस रीअब्सॉर्ब कर लिया जाता है। जैसे कि हम बोलते हैं कि 125 ml पर मिनट बन रहा है, ठीक है, फिल्ट्रेट इतना बन रहा है, तो इसमें पूरे दिन में कम से कम 180 लीटर फिल्ट्रेट बनता है 24 आवर्स में। तो 180 लीटर खून छान देती है किडनी, 180 लीटर, हालांकि हमारे अंदर नहीं होता, 5.5 6 लीटर ही खून होता है, बट वो इतनी बार आता है कंटिन्यूअसली, बार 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 आता रहता है किडनी में, कि पूरे दिन में उसको कितना काम करना पड़ता है, 180 लीटर वो छानती है। उसमें से 178 लीटर्स वापस कर देती है, यानी रीअब्सॉर्ब कर ली जाती हैं चीजें फिल्ट्रेट में से 178, और सिर्फ 2 लीटर्स करीब यूरिनेशन होता है, जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं पूरे दिन में करीब 1.5 या 2 लीटर्स यूरिनेशन होता है। तो ये कैसे हो पाया, जब 180 लीटर इतना ज्यादा उसने फिल्ट्रेट बनाया था तो कहाँ गया वापस, 178 पूरा रीअब्सॉर्ब हो जाता है, क्योंकि बॉडी कभी भी इतना फिल्ट्रेट या इतना लिक्विड पास नहीं कर सकती। बॉडी अगर 20% से, अगर कभी 30% से कम अगर बॉडी में पानी रहा तो हमें भी मतलब खतरा हो सकता है, डिहाइड्रेशन नहीं होना चाहिए बॉडी में किसी भी हालत में, पानी बहुत सही चाहिए होता है बॉडी को। तो इसीलिए फंक्शंस सेकंड स्टेप यही होता है रीअब्सॉर्प्शन, और रीअब्सॉर्प्शन करती है इतना सारा किडनी, और फिर लास्टली यूरिन बनाती है, लास्टली 1.5 to 2 liters इट प्रोड्यूसेस। एंड फंक्शंस ऑफ ट्यूब्यूल, फंक्शंस ट्यूब्यूल के जो रीजन है, PCT हुआ, हेनलेज लूप हुआ, डिस्टल कन्वोल्यूटेड कलेक्टिंग डक्ट, इनका काम है रीअब्सॉर्प्शन और सिक्रीशन। क्योंकि बोमेंस कैप्सूल का काम, सबसे पहले पार्ट का काम फिल्ट्रेशन था, बाकी इन चारों पार्ट्स का काम रीअब्सॉर्प्शन और सिक्रीशन है। जब किडनी इतनी सारी चीजें रीअब्सॉर्ब कर रही है तो बैलेंस मेंटेन करने के लिए कुछ ना कुछ चीजें सिक्रीट भी करेगी। तो अच्छी अच्छी चीजें अगर वो वापस ब्लड में डाल रही है और सिर्फ वेस्ट वेस्ट चीजें वो यूरिन में डाल रही है, तो क्या करेगी वो, एक थोड़ा सा ऑस्मोलैरिटी मेंटेन करने के लिए, ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन मेंटेन करने के लिए बॉडी का, कुछ ना कुछ फिल्ट्रेट में ऐड भी करती है। लास्टली फाइनली जब यूरिन बनता है उसके वक्त सिक्रीशन भी होता है इनसाइड द फिल्ट्रेट, फिल्ट्रेट के अंदर और भी चीजें ऐड करी जाती हैं, तो ये तीसरा स्टेप होता है सिक्रीशन। अब प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल नेफ्रॉन का, बोमन कैप्सूल का पहला पार्ट है, मतलब बोमन कैप्सूल के बाद वाला पार्ट जो कॉइल्ड पार्ट है, देखो आप देख रहे हो ये येलो कलर का कप शेप स्ट्रक्चर तो बोमन कैप्सूल हो गया, उसके बाद फिर दोबारा से यहाँ कॉइल्ड चीज है, कॉइल्ड पार्ट, उसे PCT बोला, फिर एक यू शेप जैसी ट्यूब हो जाती है, तो लूप ऑफ हेनले होती है, और फिर दोबारा से कॉइल्ड पार्ट जो आता है वो डिस्टल कॉन्वोलेटेड ट्यूब्यूल होता है। तो ये अलग अलग पार्ट्स हैं नेफ्रॉन के, और इनमें ये काम होते हैं। PCT में 70 to 80% इलेक्ट्रोलाइट और पानी रीअब्सॉर्ब होता है, मतलब अगर हम बोले मेन पार्ट जो रीअब्सॉर्प्शन करता है वो कौन करता है, PCT। आंसर क्या होगा इन चारों में से, अगर ये चार आ जाए ऑप्शन में, विच पार्ट ऑफ द ट्यूब्यूल इज रिस्पॉन्सिबल फॉर रीअब्सॉर्प्शन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स एंड वाटर, तो PCT आएगा। हेनलेज लूप का मेन काम क्या है, ऑस्मोलैरिटी मेडुलरी इंटरस्टीशियल फ्लूइड की, मतलब ये आयोनिक बैलेंस, ऑस्मोलैरिटी मतलब आयोनिक बैलेंस मेंटेन रखता है मेडुलरी इंटरस्टीशियल फ्लूइड में, मेडुला के इन्वायरमेंट में। तो मेडुला में कितना ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन है, ऑस्मोलैरिटी क्या है वो मेंटेन करना किसका काम है, हेनलेज लूप का। हेनलेज लूप का काम है ऑस्मोलैरिटी की कंसंट्रेशन मेंटेन करना। और दूसरी तरह से अगर हम सिंपल वर्ड्स में लिखना चाहें तो हम बोल सकते हैं यूरिन को कंसंट्रेट करता है, इट कंसंट्रेट्स द यूरिन
and also maintain the osmotic concentration of medullary interstitial fluid. Interstitial आना चाहिए, यहाँ पे misprint है, institutional लिख दिया है, तो institutional नहीं है, interstitial है. Interstitial मतलब between, in between space को बोलते हैं interstitial. ठीक है. Now distal convoluted tubule क्या है? DCT, conditional reabsorption of sodium and water, maintain pH and sodium potassium balance. तो DCT का काम क्या है? कंडीशन के बेसिस पे, मतलब बॉडी की नीड के बेसिस पे वो क्लोराइड आयंस को रीअब्सॉर्ब करेगी. जब जरूरत होगी तो करेगी, जब जरूरत नहीं होगी तो नहीं करेगी. मतलब ऑन द बेसिस ऑफ कैसा बॉडी के अंदर एनवायरनमेंट है उस कंडीशन के बेसिस पे. जैसे कि अगर कभी हमें लो बीपी से हमें प्रॉब्लम हो रही है, हम क्या पता हमें कोई बीमारी हो रही हो, कॉलेरा हो रहा हो, या फिर कोई ऐसी प्रॉब्लम हो रही हो जिससे बॉडी फ्लूइड्स बहुत रिलीज हो गए हैं. बॉडी से अगर ज़्यादा फ्लूइड रिलीज होता है तो हमें लो बीपी होने लगता है. जब हमें लो बीपी होता है तो उस वक्त पे क्या किया जाता है कि लो बीपी से प्रॉब्लम्स हो सकती हैं कि बॉडी एक इसको एक सिग्नल की तरह मानती है कि आपकी होमियोस्टेसिस मतलब बैलेंस्ड कंडीशन में प्रॉब्लम आ रही है. तो क्या करेगी वो, इसको सिग्नल मानती है कि बॉडी से वाटर बहुत रिलीज हुआ, डिहाइड्रेशन ना हो जाए, इसीलिए सोडियम आयंस को रीअब्सॉर्ब करना पड़ता है उसको. तभी आपको, आपने देखा है जब आपका लो बीपी होता है तो सेलाइन चढ़ाते हैं, ड्रिप चढ़ाते हैं, ताकि बॉडी में जैसे जैसे सोडियम आयंस बढ़ाए जाते हैं वैसे वैसे वाटर भी रीअब्सॉर्ब हो जाता है, दोनों चीजें मेंटेन हो जाती हैं, तो दोबारा से बीपी नॉर्मल हो जाता है. तो इसी वजह से ऑन द कंडीशन ऑफ द बॉडी, बॉडी की कंडीशन के ऊपर सोडियम रीअब्सॉर्ब करवाया जाता है, पानी रीअब्सॉर्ब कराया जाता है. और मान लो अगर ऐसा हमारे पास ऐसा कोई लो बीपी नहीं हो रहा, हमें नॉर्मल हमारा बीपी है, तो क्या होगा, तो उस लेवल से कम सोडियम आयंस रीअब्सॉर्ब होंगे, कम ही वाटर अब्सॉर्ब होगा, नॉर्मल यूरिन हमें आएगा. ठीक है, फ्रीक्वेंसी भी नॉर्मल होगी जी हमारी. देन मेंटेन द पीएच एंड सोडियम बैलेंस, बॉडी में पीएच और सोडियम बैलेंस मेंटेन रहेगा. देन फोर्थ और जो डीसीटी है, इसमें आप रेगुलेशन के वक्त भी आप पढ़ोगे, जब ये लास्ट टॉपिक है रेगुलेशन ऑफ किडनी फंक्शन, के किडनी फंक्शन कैसे रेगुलेट किए जाते हैं, उसमें भी हम देखेंगे डीसीटी का रोल है. ये हार्मोन के एक्शन से भी होता है, दो हार्मोन्स यहाँ पे काम करते हैं. एक तो हमारे ब्रेन से रिलीज होता है जो ADH है, एंटी डायूरेटिक हार्मोन, और एक किडनी ही रिलीज करती है एल्डोस्टेरोन. तो दो चीजें भी यहाँ पर एक्ट करती हैं, जो सोडियम को रिटेन करवाती हैं, पानी को भी रिटेन कराती हैं, और बीपी को नॉर्मल कराती हैं. और कलेक्टिंग डक्ट, लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर इज रीअब्सॉर्ब टू प्रोड्यूस कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन. लार्ज अमाउंट पानी का रीअब्सॉर्ब कराया जाता है, यानी कि कलेक्टिंग डक्ट एक लास्ट बस ऑप्शन है. उसके बाद तो नेफ्रॉन खत्म ही है, तो कलेक्टिंग डक्ट तो लास्ट पार्ट हो गया नेफ्रॉन का. तो अगर मान लो कहीं और बिल्कुल अंत में भी अगर पानी का रीअब्सॉर्प्शन कराना है, सोच रहे हैं कि पानी और रीअब्सॉर्ब हो जाए, बॉडी ये चाहती है पानी रीअब्सॉर्ब हो, तो कलेक्टिंग डक्ट एक ऑप्शन बचता है जहां पर जितना और थोड़ा बहुत पानी अब्सॉर्ब हो सकता है वो कर लिया जाता है, और यूरिन को क्या कर दिया जाता है, कॉन्सेंट्रेटेड इन द वेस्ट. यूरिन नाइट्रोजनस वेस्ट में कॉन्सेंट्रेटेड हो जाता है और उससे पानी खींच लिया जाता है, तो वो कलेक्टिंग डक्ट में हो जाता है. नाउ मैकेनिज्म ऑफ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ यूरिन, कैसे करता है कॉन्सेंट्रेशन यूरिन को हम कैसे, या बॉडी यूरिन को या नेफ्रॉन यूरिन को कैसे कॉन्सेंट्रेट करता है, हाउ नेफ्रॉन मेक अ कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन. तो वो उसमें हमें दो चीजें यहाँ देखनी है. एक तो लूप ऑफ हेनले का रोल मैंने बताया, लूप ऑफ हेनले इसको कॉन्सेंट्रेट करता है. तो इस मैकेनिज्म को बोला जाता है काउंटर करंट मैकेनिज्म, जिससे यूरिन कॉन्सेंट्रेटेड होता है. ये नाम क्यों रखा गया, बिकॉज ये जो लूप ऑफ हेनले है, एक लूप उसका नीचे जा रहा है और दूसरा लूप ऊपर आ रहा है. तो जो नीचे जा रहा है वो तो डिसेंडिंग लिंब लूप ऑफ हेनले है, जो ऊपर आ रहा है वो असेंडिंग लिंब लूप ऑफ हेनले है. ठीक है, तो इसमें दोनों में फ्लूइड की डायरेक्शन एक दूसरे से अपोजिट है, तो कोई भी अपोजिट चीज को बोला जाता है काउंटर चीज. ठीक है, काउंटर, और कोई भी फ्लोइंग चीज को बोला जाता है करंट. तो इस वजह से काउंटर करंट मैकेनिज्म,
means the fluid is flowing in both the loops of or both the limbs of the loop of Henle in opposite directions. So we say that the name is given as counter current mechanism, ठीक है, because of the direction of the transport, ठीक है. और अब first paragraph में क्या लिखा है, the flow of filtration two limbs and lays in opposite direction to form a counter current. The flow of blood in two limbs of the vasa recta increases osmolarity towards the inner medullary interstitium in the inner medulla. अब इसके चारों तरफ, ये तो लूप ऑफ हेनले है, पर इसके चारों तरफ ब्लड वेसल भी सराउंडेड होती हैं, जिन्हें वासा रेक्टा बोलते हैं. तो वासा रेक्टा और ये क्लोज एसोसिएशन में होते हैं. तो क्या होता है, वो इसके क्लोज होती हैं, कैपिलरी नेटवर्क्स होती हैं लूप ऑफ हेनले के. तो दोनों मिलकर क्या करते हैं, दोनों मिलकर उनका एम ये होता है कि ऑस्मोलैरिटी जैसे जैसे लूप ऑफ डीप में जाते जाओ, जैसे जैसे आप डीप में जाते जाओगे यानी मेडुला की तरफ आते जाओगे, तब वैसे वैसे ऊपर से जब नीचे आ रहे हो तो द ऑस्मोलैरिटी ऑफ द इंटरस्टीशियल मेडुला विल बी इंक्रीजिंग. एक और डायग्राम है एनसीईआरटी में दिया हुआ, उसमें आपको कॉन्सेंट्रेशन दे रखी है मिली ऑस्मोल्स में. तो मिली ऑस्मोल्स में ऊपर 300 से शुरू होता है, डिसेंडिंग लिम्ब में 300 मिली ऑस्मोल पर लीटर से शुरू होता है, नीचे आते आते 600, 800, 1000, 1200 मिली ऑस्मोल होता जाता है. मतलब जैसे जैसे नीचे जाते हो वैसे वैसे ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन बढ़ती जाती है. तो ये इसका एम होता है. और क्यों हो रहा है, ऐसा हो तो रहा है पर क्यों हो रहा है, बिकॉज जो डिसेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले में जा रहा है फिल्ट्रेट, उस वक्त आप देख रहे हो एरो कहाँ पर है, एरो से आपको पता चल रहा है कि उस फिल्ट्रेट में से पानी बाहर जा रहा है. किसी भी चीज से जब पानी बाहर जाता है तो उसमें ऑटोमेटिक है सॉल्यूट का अमाउंट बढ़ता रहता है, और इसी चीज को कॉन्सेंट्रेशन बोलते हैं, जिसमें वाटर लेस हो और सॉल्यूट ज्यादा हो. तो दैट थिंग इज कॉल्ड एज हाइपर ऑस्मोटिक थिंग और हाइपर टोनिक थिंग. उसके अंदर ज्यादा टोनिसिटी है, उसके अंदर ज्यादा सॉल्यूट्स हैं, वाटर बाहर निकल गया. तो इसको ही इसीलिए हुआ है, बिकॉज वाटर इज रीअब्सॉर्ब्ड इनटू वासा रेक्टा, वाटर तो ब्लड में भेज दिया और ये फिल्ट्रेट क्या हो गया, कॉन्सेंट्रेटेड हो गया. ठीक है, तो जो डिसेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले वो वाटर को रीअब्सॉर्ब करती है, और जो असेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले है वो क्या करती है, NaCl को रीअब्सॉर्ब करती है. तो बिकॉज इसमें डिसेंडिंग वाली तो परमिएबल होती है पानी के लिए, असेंडिंग वाली परमिएबल नहीं होती, असेंडिंग वाली इनपरमिएबल होती है. तो असेंडिंग वाली बिल्कुल भी पानी नहीं रीअब्सॉर्ब कराती, बट डिसेंडिंग वाली पानी रीअब्सॉर्ब कराती है. अब नेक्स्ट पॉइंट क्या बता रहे हैं, द ट्रांसपोर्ट ऑफ सब्सटेंस फैसिलिटेटेड बाय स्पेशल अरेंजमेंट ऑफ हेनलेज लूप एंड वासा रेक्टा इज कॉल्ड काउंटर करंट मैकेनिज्म. इनको काउंटर करंट मैंने बता दिया, इन इस अरेंजमेंट को बोला जाता है. देन रेगुलेशन ऑफ किडनी फंक्शन, किडनी फंक्शन किस तरह से रेगुलेट होता है. फंक्शन ऑफ किडनी इज मॉनिटर्ड बाय हार्मोनल फीडबैक मैकेनिज्म ऑफ हाइपोथैलेमस एंड JGA. चेंजेस इन ब्लड वॉल्यूम बॉडी फ्लूइड्स एंड आयनिक कंसेंट्रेशन एक्टिवेट द ऑस्मोरिसेप्टर्स इन द बॉडी दैट स्टिमुलेट द हाइपोथैलेमस टू रिलीज ADH एंड वैसोप्रेसिन हार्मोन. तो किडनी का जो फंक्शन है वो फीडबैक मैकेनिज्म से कंट्रोल होता है. फीडबैक मीन्स क्या होता है, जब आपकी बॉडी की ही चीजें आपको एक फीडबैक देती है, मैसेज देती है. तो आपकी कौन कौन सी चीजें हैं बॉडी को मैसेज दे रही हैं, ब्लड वॉल्यूम, कितना ब्लड वॉल्यूम है, बॉडी फ्लूइड मतलब कितना बॉडी में फ्लूइड है, आयनिक कंसंट्रेशन मतलब बॉडी में कितने आयन्स हैं. तो इन सब चीजों से आपके ब्रेन में प्रेजेंट ऑस्मोरिसेप्टर्स, ब्रेन में एक स्पेशलाइज्ड सेल्स होते हैं, स्पेशलाइज्ड न्यूरॉन्स होते हैं जो ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन ब्लड की जान सकते हैं. ब्लड में कितना फ्लूइड घुला हुआ है, ब्लड में कितने आयन्स घुले हुए हैं, फ्लूइड कम तो नहीं है, आयन्स ज्यादा तो नहीं है, और ब्लड का वॉल्यूम एकदम से ज्यादा तो नहीं हो गया, ब्लड का वॉल्यूम एकदम से कहीं कम तो नहीं हो गया. ये सब चीजों से सेंसिटिव होते हैं ऑस्मोरिसेप्टर्स. तो जैसे ही इसमें चेंज आता है तो ऑस्मोरिसेप्टर एक्टिवेट हो जाते हैं और हाइपोथैलेमस को मैसेज देते हैं, स्टिमुलेट करते हैं, जो ADH निकालने के लिए बोलते हैं. ADH हार्मोन हाइपोथैलेमस निकालता है, उसका दूसरा नाम वैसोप्रेसिन भी है, बिकॉज उसको ब्लड वेसल्स के ऊपर प्रेशर डेवलप करना है, उसको ब्लड वेसल्स के ऊपर प्रेशर डेवलप करना है, तो वैसोप्रेसिन. क्यों
क्यों डेवलप करना है ब्लड वेसल्स के ऊपर प्रेशर, ताकि ब्लड का जो फ्लूइड कंसेंट्रेशन है या ब्लड का जो वॉल्यूम है वो चेंज हो। अब कोई भी ब्लड वेसल है तो वो सिलेंड्रिकल शेप में होता है, जब वो कॉन्ट्रैक्ट होगा तो मतलब उसके अंदर भी मसल्स होती है ब्लड वेसल्स के अंदर। जब ब्लड वेसल्स अपने अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, ब्लड वेसल्स की मसल्स, तो उनके जो अंदर की इनर स्पेस होती है वो क्या हो जाती है, सक्रिय हो जाती है, नैरो हो जाती है। तो किसी भी चीज को जब नैरो कर दिया जाता है तो उसके अंदर जो खून बह रहा है वो बिल्कुल तेजी से भागने लगता है, मतलब ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। अगर किसी भी चीज को ढीला कर देंगे और ज्यादा वाइड कर देंगे, डायलेट कर देंगे, तो ब्लड प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, प्रेशर में नहीं चलेगा, बिल्कुल धीरे धीरे ब्लड जाएगा। तो ये काम किसका होता है, ब्लड प्रेशर मतलब ब्लड वेसल्स का कॉन्स्ट्रिक्शन करवाना या फिर उसको डायलेट करना ADH करता है। ADH ये ऐसा करता है कि जिससे ब्लड वेसल्स क्या या तो उनका डायमीटर कम हो जाता है या तो उनका डायमीटर बढ़ जाता है, और इसकी वजह से वाटर री अब्सॉर्प्शन भी होता है ट्यूब्यूल में। ये सोडियम को रिटेन करवाता है DCT से, DCT पोर्शन में सोडियम ज़्यादा अब्सॉर्ब कराने लगता है और पानी भी ज़्यादा अब्सॉर्ब कराने लगता है। डिक्रीज इन ग्लोमेरुलर ब्लड प्रेशर एक्टिवेट JG सेल, और दूसरा ये तो ऊपर वाला तो एक मैकेनिज्म हो गया हाइपोथैलेमस वाला, अब JGA सेल्स का है। दो मेन मैकेनिज्म है फंक्शन को कंट्रोल करने के, ऊपर वाला तो हाइपोथैलेमस का आपको पता चल गया थ्रू ADH है, ADH वैसोप्रेसिन हार्मोन, और अब दूसरा वाला क्या JGA का है। JGA सेल्स में डिक्रीज इन ग्लोमेरुलर ब्लड प्रेशर एक्टिवेट JG सेल्स, ग्लोमेरुलर ब्लड प्रेशर जैसे ही कम होता है ग्लोमेरुलस में ब्लड प्रेशर, वैसे JG सेल्स एक्टिवेट हो जाते हैं, वो रेनिन रिलीज करते हैं विच कन्वर्ट एंजियोटेंसिनोजन टू एंजियोटेंसिन 1 एंड देन टू एंजियोटेंसिन 1 कन्वर्ट होता है एंजियोटेंसिन 2 में, और इसकी वजह से एंजियोटेंसिन 2 क्या होता है वो भी DCT पोर्शन से सोडियम और वाटर को रीअब्सॉर्ब कराने लगता है, और जिससे ग्लोमेरुलर ब्लड प्रेशर वापस से बढ़ जाता है एंड रिलीज ऑफ एल्डोस्टेरॉन दैट इंक्रीजेज द एब्जॉर्प्शन ऑफ सोडियम आयन्स एंड द एंड वाटर। तो ये भी सोडियम आयन्स और पानी को भी बढ़ाता है, DCT से सोडियम आयन्स को एब्जॉर्ब कराने लगता है। मिक्चुरेशन ये टॉपिक है, यूरिन एग्जिट, कैसे यूरिन बाहर की तरफ रिलीज किया जाता है, एक्सपल्शन ऑफ द यूरिन फ्रॉम यूरिनरी ब्लैडर मिक्चुरेशन। तो ये एक वॉलेंट्री सिग्नल है, मतलब जब हमें पता चल जाता है ब्लैडर फुल हो गया है, क्योंकि ब्लैडर के ऊपर भी मोटर नर्व्स होती हैं, तो मोटर नर्व और स्ट्रेच रिसेप्टर्स ब्लैडर के अंदर की वॉल में होते हैं, मस्कुलर वॉल में, तो पता चल जाता है कितना प्रेशर है और उसके बाद हमको कब जाना है, अर्ज टू यूरिनेट शुरू हो जाती है, मतलब हमें समझ में आने लगता है कि वी हैव टू गो टू द वॉशरूम। तो उसके बाद जैसे सिग्नल आ जाता है CNS को तो कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो जाती है स्मूथ मसल्स की बैड ब्लैडर की टू रिलैक्स द यूरिथ्रल स्पिंटर, और फिर जब हम यूरिथ्रल स्पिंटर को रिलैक्स करते हैं तो यूरिन रिलीज होता है। और फिर नेक्स्ट ऑर्गन्स जो और भी ऑर्गन्स हैं कुछ जो एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं, लंग्स है, लीवर है, स्किन है, ये भी एक्सक्रीशन करा रहे हैं। लंग्स CO2 के रूप में वेस्ट प्रोडक्ट्स रिलीज कराता है, और वाटर और लीवर क्या करता है, बाइल एलिमिनेट करता है, और बाइल क्या है एक तरह से एंड प्रोडक्ट्स हैं RBC डिस्ट्रक्शन के। बाइल बनती कैसे है, RBC के पिगमेंट्स होते हैं कुछ, वो जब RBC ब्रेक होते हैं आयरन कंटेनिंग कुछ सॉल्ट्स होते हैं जो बाइल बनाते हैं, ठीक है, तो इसी वजह से ज़्यादा बाइल भी बन जाए तो मतलब तो भी ख़राब है, बाइल भी एक लिमिट में बनती है, ज़्यादा बनने लगती है या पीलिया वगैरह होने लगे तो हमें लगता है कि कुछ ऐसी बीमारी हो रही है जिससे RBC ज़्यादा ब्रेक हो रहे हैं। तो लीवर बाइल भी रिलीज करता है, आपको पता ही है बाइल एक डिटर्जेंट जैसा सब्सटेंस है जो बड़े फैट मॉलिक्यूल्स को स्मॉल फैट में तोड़ता है, और स्वेट भी एक तरह से वेस्ट प्रोडक्ट है, ज़्यादा सॉल्ट अगर हमारी बॉडी में तो पसीने के साथ निकलते हैं। एंड सेबेशियस ग्लैंड्स, स्किन में सेबेशियस ग्लैंड्स होते हैं, अगर ज़्यादा लिपिड्स हमारी बॉडी में तेल वाली चीज़ें ऑयली ज़्यादा हम खा रहे हैं तो एक्स्ट्रा ऑयल जो होगा वो हमारे सेबेशियस ग्लैंड से भी रिलीज होगा, वो हमारे
नॉर्मल अमाउंट में तो ऑयल प्रोड्यूस करते हैं तो वो हमारी स्किन को स्मूथ रखता है, पर अगर ये ज्यादा अमाउंट में ऑयल प्रोड्यूस करने लगे सेबेशियस ग्लैंड्स तो पिंपल्स वगैरह भी हो सकते हैं, हो जाते हैं। तो सेबेशियस ग्लैंड स्किन में एक्स्ट्रा लिपिड्स ऑयल्स को प्रोड्यूस करते हैं, NaCl, यूरिया, लैक्टिक एसिड, स्टीरॉल्स, हाइड्रोकार्बन, वैक्सीज। तो सेबेशियस ग्लैंड्स ये भी सब चीजें वेस्ट के फॉर्म में भी रिलीज कर सकते हैं। देन डिसऑर्डर्स ऑफ एक्सक्रीटरी सिस्टम, एक्सक्रीटरी सिस्टम के क्या डिसऑर्डर्स हैं? यूरिनिया, हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ नॉन प्रोटीन नाइट्रोजन, यूरिया, यूरिक एसिड, क्रिएटिनिन कैन बी रिमूव बाय हीमोडायलिसिस। मतलब हाई लेवल में अगर यूरिया, एक पर्टिकुलर रेंज से ज्यादा यूरिया अगर रिलीज हो रहा है, पर्टिकुलर रेंज से ज्यादा यूरिक एसिड्स, क्रिएटिनिन नाम की चीजें, ये सब जब यूरिन टेस्ट किया जाता है उनमें अगर पैरामीटर से ज्यादा पाई जाती हैं ये सब चीजें नाइट्रोजनस वेस्ट, तो उस कंडीशन को यूरिनिया बोला जा रहा है। ठीक है, तो उसमें कोई ना कोई ऐसी चीज हो सकती है बॉडी में, कोई इन्फेक्शन ऐसा हो रहा है जो कि ज्यादा वी कैन से नाइट्रोजन प्रोड्यूस करा रहा है किसी भी रीजन की वजह से, तो वो भी एक तरह से डिसऑर्डर है किडनी का। रीनल फेलियर, रीनल फेलियर मतलब किडनी खराब हो गई है, इस हद तक डैमेज हो गई है कि वो अब किडनी काम नहीं कर पा रही है, किडनी ट्रांसप्लांट के अलावा कोई और मेथड नहीं बचा, यही एक मेथड बच गया है एक्यूट किडनी फेलियर के करेक्शन का। ठीक है, तो एक्यूट किडनी फेलियर या रीनल फेलियर में किडनी ट्रांसप्लांट होती है। देन रीनल कैल्क्यूली, रीनल कैल्क्यूली क्या होती है? जो स्टोन्स हो जाते हैं, फॉर्मेशन ऑफ स्टोन्स और इनसॉल्युबल मासेस ऑफ क्रिस्टलाइज सॉल्ट्स फॉर्म्ड विद इन द किडनी, कुछ ऐसे ऑक्सिलेट आयंस, कुछ ऐसे क्रिस्टल्स जो मेटाबॉलिज्म के बाद बॉडी में बन रहे हैं वो स्टोन के फॉर्म में धीरे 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 डिपॉजिट होने लगते हैं और फिर वो स्टोन बन जाते हैं। अगर वो कहीं पे भी अंदर किडनी में कहीं फंस गए तो वो नॉर्मली यूरिन को पास होने में दिक्कत करेंगे, स्वेलिंग कर सकते हैं, पेन कर सकते हैं, तो इस तरीके से स्टोन की प्रॉब्लम होती है। देन ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस में ब्राइट्स डिजीज भी से कहा जाता है, इसको इन्फ्लेमेशन ऑफ ग्लोमेरुला ऑफ किडनी कहते हैं। मतलब ग्लोमेरुलस पार्ट में जो सबसे आगे नेटवर्क ऑफ कैपिलरी है उसके अंदर इन्फेक्शन हो गया, अगर वुमेन कैप्सूल के अंदर जो कैपिलरी नेटवर्क है उसमें किसी भी तरीके से इन्फेक्शन हो गया तो उसके जो पोर साइज है, उसका जो पोर साइज है वो बढ़ गया, क्योंकि वहीं फिल्ट्रेशन हो रही है, पोर साइज बढ़ गया तो अब क्या होगा, ज्यादा बड़े बड़े प्रोटीन, रेड ब्लड सेल्स ये सब भी बाहर निकलने लगेंगे और अब ये भी यूरिन में आने लगेंगे। तो यूरिन टेस्ट के वक्त यूरिन के अंदर रेड ब्लड सेल्स मिलना, प्रोटीन मिलना, ये सब तो इससे पता चल जाता है कि इन्फेक्शन हो रहा है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन और किडनी इन्फेक्शन हो रहा है पेशेंट को। तो ये सब डिसऑर्डर्स किडनी के बताते हैं हमको कि कैसे इन्फेक्शन होता है। ठीक है, तो ये आज का क्लास है जिसमें हमने पूरा चैप्टर डिस्कस किया दोबारा से, और मैं वीडियो के लिंक्स भी शेयर करूंगी आपको, कुछ वीडियोस आपको देखने होंगे जिससे आपको और क्लियरली समझ में आ जाएगा। ठीक है, रेगुलेशन ऑफ किडनी, जैसे एक एक वीडियो है रेगुलेशन ऑफ किडनी फंक्शंस, वो आप देख सकते हो। सो हम अपनी क्लास यहाँ एंड करते हैं, और कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हो और चैट बॉक्स में भी लिख सकते हो, यू कैन राइट योर क्वेश्चन इन चैट बॉक्स नाउ। देव वॉन्ट टू आस्क सम क्वेश्चन? नो क्वेश्चन, कंप्लीट द नोट्स ऑल्सो ऑफ दिस चैप्टर, शेयर विद मी द नोट्स।
पता नहीं बच्चों का क्या है, पता नहीं कुछ भी ना रिस्पॉन्स कर दे चैट में भी।